आज अनेक क्षेत्रों में आज हमारे रक्षा क्षेत्र में देखिए हमारा एयरफोर्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बातें भी आती है और मैं आज लाल किले से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता एक समाज के नाते हमें गंभीरता से सोचना होगा कि तो हमारी माताओं बहनों बेटियों के प्रति जो जो अत्याचार हो रहे हैं, उसके प्रति देश का आक्रोश है जन सामान्य का आक्रोश है इस आक्रोश को मैं महसूस कर रहा हूं इसको देश को समाज को हमारी राज्य सरकारों को गंभीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपराधों की जल्द से जल्द जांच हो राक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजा हो वो समाज में विश्वास पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलात्कार की या महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती है हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मीडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ति व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती एक कोने में कहीं पड़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा हो ताकि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि पाप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है এতক্ষণ ধরে আপনারা শুনলেন দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি ঠিক কি কী বললেন স্বাধীনতা দিবস উপলক্ষে লালকেল্লায় ভাষণে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বললেন নারীর বিরুদ্ধে অপরাধের দ্রুত তদন্ত যারা এই জঘন্য কাজগুলি করছে তাদের দ্রুততম সময়ের মধ্যে কঠোর থেকে কঠোরতম শাস্তি দেওয়া হোক সমাজে আস্থা জাগানোর জন্য এটা অত্যন্ত জরুরি নারী সুরক্ষা নিশ্চিত করতে হবে রাজ্যগুলিকে আরজিকর হাসপাতালের মর্মান্তিক ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে প্রধানমন্ত্রী মোদিজির এই বক্তব্য ইঙ্গিতপূর্ণ বলে মনে করা হচ্ছে অন্যদিকে গতকাল যখন গোটা দেশ জুড়ে নারী শক্তির জাগরণ ঘটেছিল সেই সময় করে যে দুষ্কৃতির তাণ্ডব ঘটিয়েছে তাতে করে লজ্জায় মাথা কাটা গিয়েছে আমাদের রাজ্যের আমরা এক কোন সমাজে বাস করছি যেখানে নারীদের থেকে শুরু করে পুরুষদেরও কারোরই নিরাপত্তা নেই কি করে একশো থেকে একশো কুড়ি জন দুষ্কৃতী আর জিকার হাসপাতালে ঢুকে পড়ল এমন কি তাদেরকে দেখে ভয়ে বাথরুমে লুকোতে হলো পুলিশকে এ কোন সমাজে বাস করছি খাড়া আমাদের রক্ষক তাদেরকেই আমাদেরকে রক্ষা করতে হচ্ছে